जैसे ही गर्मियों के सीज़न में ईद वगैरह आती है ना, तो हमें समझ नहीं आती कि बच्चों को कौन से ड्रेसेस पहनाए जाएँ जो गर्मियों के लिहाज से भी अच्छे हों और फैंसी भी हों। तो इसी सिलसिले में मैंने अबीहा का ड्रेस ऑर्डर किया था, ये मुझे आज रिसीव हो गया, तो मैंने सोचा आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जहाँ से मैंने पहले भी मंगवाया था ना अबीहा का बर्थडे का ड्रेस, शायद आपको याद हो, तो वहाँ से ही मैंने मंगवाया। ये अबीहा का ड्रेस है ईद का, और ये स्टफ़ बहुत सॉफ्ट है, मुलायम सा है, क्योंकि गर्मियों के लिहाज से आपको पता मोटे कपड़े नहीं बच्चों को पहनाए जाते। और इसके अलावा ये फैंसी भी है। इन्होंने मुझे एज़ अ पीआर जो है वो पिन्स भी भेजी थी इसकी, बस मैंने हाफ़ पेमेंट की थी, बाकी उन्होंने मुझे एज़ अ पीआर भेजा ताकि मैं आपके साथ भी शेयर कर सकूँ। अगर आप में से कोई इंटरेस्टेड हो, ऑर्डर करना चाहे तो कर सकता है। इसके अलावा उन्होंने मेरी भतीजी आयरा के लिए भी ड्रेस भेजा है। ये देखिए कितना खूबसूरत क्यूट सा ड्रेस है। और इनके पास ना 6 माह से लेके ना 5, 6 साल, 10 साल के बच्चों तक के ड्रेसेस भी हैं, और बहुत ही खूबसूरत प्यारे प्यारे से ड्रेसेस हैं। ये देखिए कितना प्यारा सा ड्रेस है। और ये आयरा का ड्रेस है, और ये मैंने सेकंड टाइम इनसे मंगवाए हैं।